साल मसाला मार्केट में गिरागी भी कम है और हर एक चीज के दाम कम हो रहे हो हो गए और मिर्ची के पिछले दो तीन साल में भाव बहुत ज़्यादा हो गए थे वो इस साल में बहुत लेवल से आ गए और अभी ऑलरेडी मार्केट डाउन चल रहा है हल्दी में भी गए साल में लास्ट में पाँच साल से भाव नहीं बढ़े थे तो लास्ट साल में आ, किसान लोग का कुछ आंदोलन वगैरह हुआ और वो सब के हिसाब से थोड़ा हल्दी में भाव बढ़ा था वो भी पिछले एक दो महीने से तो हल्दी भी स्टैंड बाय है और भाव थोड़े डाउन ही है जीरा जो गए साल में पाँच सौ साढ़े पाँच सौ छः सौ रुपये तक का क्विंटल का भाव गया था वो ये साल वापस अढ़ाई सौ दो सौ अढ़ाई सौ रुपये पे आ गया है और सभी मार्केट इधर डाउन है और ये साल ये अभी जो सीज़न में इलेक्शन जो डिक्लेयर हुआ है तो इलेक्शन के हिसाब से भी इधर घिरागी बहुत कम है और गिरागी अभी लगता है कि बारिश गल अच्छा खासा बारिश गिर गया ऐसे बारिश चालू हो गया तो मसाले के अंदर डिमांड अभी कम रहेगी और भाव में कोई कोई भी चीज़ में बढ़ोतरी दिख नहीं रही है मिर्ची देखिए अब जो बेडगी मिर्ची गए साल में पाँच सौ साढ़े पाँच सौ छः सौ रुपये का भाव था वो वही साल में दो सौ अढ़ाई सौ रुपये का भाव है काश्मीर मिर्ची जो सात सौ आठ सौ रुपये का भाव था वो अभी तीन सौ साढ़े तीन सौ चार सौ साढ़े चार सौ का भाव है और ये का जो तीखा मिर्ची है उसमें ज़्यादा गए साल भी बढ़ा नहीं था तीन सौ तीन सवा तीन सौ रुपये भाव हुआ था जो अभी दो सौ सवा दो सौ अढ़ाई सौ रुपये का भाव चालू है बाकी का जो कलर जो पीसने में कलर जो फुल माल आता है उसमें भी पचास सौ रुपये का फर्क है और गए साल से तो कम ही है बहुत बाहर से इम्पोर्ट होने वाला जो मसाला है उसके आ, क्या इम्पोर्ट मसाले भी मसाला स्पाइसीज है ना वो इंडिया सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करती है थोड़ा बहुत ये जो ब्लैक पेपर और वो सब जो कोलम्बो का आता है लेकिन उसके सामने जो क्वालिटी जो हमारी कोचिंग की रहती है वो कोलम्बो की नहीं रहती है साल में देखिए जीरा और मिर्ची को लेंगे तो बहुत ऊपर के लेवल से समझिए तीस पैसा चालीस पैसे पे आ गया है जो सौ रुपये का भाव समझो कि छः सौ साढ़े छः सौ सात सौ वाला मिर्ची आज दो सौ अढ़ाई सौ रुपया हो गया है तो और जीरा भी वैसे ही है दो सौ अढ़ाई सौ तीन सौ का भाव है बड़ी सो भी कम भाव में है इमली भी कम भाव में है तो हर एक चीज का भाव डाउन है कारण एक ही है कि, कि इलेक्शन के हिसाब से थोड़ा मेंटालिटी भी अभी थोड़ा गिरा ग्लो भी रहते हैं सेकेंड थिंग कि ऑनलाइन ट्रेडिंग बहुत हो गया है और बम्बई का सबसे बड़ा व्यापार जो बोलते हैं तो जो रीडेवलपमेंट जो बम्बई का हो रहा है तो समझिए कि सेवेंटी परसेंटेज बम्बई प्रॉपर बॉम्बे रीडेवलपमेंट में तो उसके नीचे जो वानी लोग जो बैठते थे बधियाँ बैठते थे वो तो बधिया की दुकान बंद हो गई है ज़्यादातर तो मॉल कल्चर का काम अभी हो रहा है मारा बौल को, बौल को भी हम करते हैं। लेकिन ओवरऑल गिराजा एपीएमसी न्यूज लाइब करा बेल आईकॉन वर प्रेस करा